हेलो फ्रेंड, मेरा नाम प्रिंस दाहिया है। मेरा आईटी इन्फॉर्मेशन नाम से यूट्यूब में चैनल है। मैं आपको बताऊंगा कि ओएफसी केबल कैसे अपन जॉइंट मारते हैं। और अपन को ओएफसी में ऑप्टिकल फाइबर केबल होती है। अपन उस केबल को कैसे जॉइंट मारते हैं आपको मैं वीडियो पे दिखाता हूँ। अगर अच्छी लगे वीडियो तो लाइक और शेयर करें। मल्टीमीटर है, केबल को चेक करने के लिए होता है। मोड़ों पर सावधानी से चले और वाहन को न्यूट्रल करके ना चलाएं। आपका जीवन अमूल्य है, अतः लापरवाही ना करें, सुरक्षित यात्रा करें। सौजन्य से भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राप्त करें। सावधान, कृपया ध्यान दें, आप खास चोरी से गुजर रहे हैं। अपने वाहन को चोरी की जांच करते एवं खास चोरी में वाहन को अत्यंत धीमी गति से चलाएं। मोड़ों पर सावधानी से चले और वाहन को न्यूट्रल करके ना चलाएं। आपका जीवन अमूल्य है, अतः लापरवाही ना करें, सुरक्षित यात्रा करें। सौजन्य से भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण। सावधान, कृपया ध्यान दें, आप खाद चोरी से गुजर रहे हैं। अपने वाहन के ब्रेक की जांच करते एवं खाद चोरी में वाहन को अत्यंत धीमी गति से चलाएं। केबल कटर होता है, केबल को प्रॉपर काटने की काम आता है। आपका जीवन अमूल्य है, अतः लापरवाही ना करें, सुरक्षित यात्रा करें। सौजन्य से भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण। ये मशीन के अंदर अपन एक ज्वाइंटर को रखेंगे केबल चेक करने के लिए। मल्टीमीटर की केबल लगाई यहाँ पे और दूसरे छोर की केबल को लगाएंगे एक साइड से। केबल को कटर से साफ करके केबल को डालेंगे उसमें से। केबल पानी है। केबल को प्रॉपर काटने का मशीन होती है। इसका दूसरा छोर, एक छोर का इस साइड मल्टीमीटर साइड का एक छोर, एक साइड केबल का छोर लगाएंगे और चेक करेंगे। मल्टीमीटर अपन चेक करेंगे केबल प्रॉपर आ रही है नहीं आ रही है, वहाँ कनेक्टिविटी मिल रही है नहीं मिल रही केबल की। अपने वाहन के ब्रेक की जांच कर ले एवं खास चोरी में वाहन को अत्यंत धीमी गति से चलाएं। मोड़ों पर सावधानी से चले और वाहन को न्यूट्रल करके ना चलाएं। आपका जीवन अमूल्य है, अतः लापरवाही ध्यान दें, आप खास चोरी से गुजर रहे हैं। अपने वाहन के ब्रेक की जांच कर ले एवं खास चोरी में वाहन को अत्यंत धीमी गति से। ये पाइप डालते हैं जो केबल ज्वाइंटर के लिए रहता है, बीच में जो केबल जहाँ पे ज्वाइंट मारते हैं उसको वहाँ पे दबाने का काम में लाते हैं इसको पाइप को। अपने वाहन को ब्रेक की जांच करते एवं खास चोरी में वाहन को अत्यंत धीमी गति से चलाएं। मोड़ों पर सावधानी से चले और वाहन को न्यूट्रल करके ना चलाएं। आपका जीवन अमूल्य है, अतः लापरवाही ना करें, सुरक्षित यात्रा करें। सौजन्य से भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण। सावधान, कृपया ध्यान दें, आप खाद चोरी से गुजर रहे हैं। अपने वाहन के ब्रेक की जांच कर ले एवं खाद चोरी में वाहन को अत्यंत धीमी गति से चलाएं। मोड़ों पर सावधानी से चले और वाहन को न्यूट्रल करके ना चलाएं। आपका जीवन अमूल्य है, अतः लापरवाही ना करें, सुरक्षित यात्रा करें। सौजन्य से भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण। सावधान, कृपया ध्यान दें, आप खाद चोरी से गुजर रहे हैं। अपने वाहन के ब्रेक की जांच कर ले एवं खाद चोरी में वाहन को अत्यंत धीमी गति से चलाएं। मोड़ों पर सावधानी से चले और वाहन को न्यूट्रल करके ना चलाएं। आपका जीवन अमूल्य है, अतः लापरवाही ना करें, सुरक्षित यात्रा करें। सौजन्य से भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण। सावधान, कृपया ध्यान दें, आप खाद चोरी से गुजर रहे हैं। अपने वाहन के ब्रेक की जांच कर ले एवं खाद चोरी में वाहन को अत्यंत धीमी गति से चलाएं। केबल को एक छोर इस साइड रखें, एक छोर इस साइड रखेंगे, दोनों को ज्वाइंट मारने के लिए। ज्वाइंट मारने के लिए पाइपलाइन को दबाने के लिए वहाँ पे ये अलग से इस साइड पे रखेंगे अपन, दोनों साइड से ज्वाइंट हो जाएगी बराबर प्रॉपर। पाइपलाइन को बंद हो जाएगा पूरे दोनों साइड से। खींच रहा है पाइप को, खींचेगा नहीं इसकी जगह लगाने से। फिटिंग करने के लिए ये वाला साइड रहती है मशीन में ही, और ये प्रॉपर कटेगी वायर को। ज्वाइंट मारने के लिए ज्वाइंट साइड बराबर हो, इस कारण से काटने के लिए मशीन का यूज करते हैं।
पर सावधानी से चले और वाहन को न्यूट्रल दोनों करके ना कलर को मैच चलाएं। करके दोनों साइड आपका रखेंगे जीवन और इसे अमूल्य है, देखेंगे अतः प्रॉपर, मुझे लापरवाही ना बता देगा करें, कि जॉइंट हो गई सुरक्षित नहीं हो यात्रा गई। करें। सौजन्य से देखेंगे ये भारतीय जॉइंट हो राष्ट्रीय जाएगी है, राजमार्ग प्राप्त करें। सावधान, कृपया डिस्प्ले पे ध्यान दिख दें, जाता है कि आप जॉइंट हो खास रही है नहीं क्षेत्र हो से रही है। गुजर रहे हैं। तो अपने डिस्प्ले दिखा रहा वाहन है की जॉइंट कर स्थिति रही की है। जांच करके एवं अब आपको खास जॉइंट क्षेत्र में करने का वाहन को डिस्प्ले अत्यंत दिखाऊंगा यहाँ धीमी पे, गति से चलाएं। किसी भी मोड़ पर सावधानी से चले और वाहन को कैसे न्यूट्रल जॉइंट करके पे ना बताता है, चलाएं। वहाँ पे मशीन बताएगी आपको आपका कि जॉइंट जीवन हो गई अमूल्य केवल। है, अतः लापरवाही ना करें, सुरक्षित यात्रा करें। सौजन्य से भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण। सावधान, कृपया ध्यान दें, आप खास क्षेत्र से गुजर रहे हैं। अपने वाहन के ब्रेक की जांच करके एवं खास क्षेत्र में वाहन को अत्यंत धीमी गति से चलाएं। किसी भी मोड़ पर सावधानी से चले और वाहन को न्यूट्रल करके ना चलाएं। आपका जीवन अमूल्य है, अतः लापरवाही ना करें, सुरक्षित यात्रा करें। सौजन्य से भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण। सावधान, कृपया ध्यान दें, खास क्षेत्र में वाहन को अत्यंत धीमी गति से चलाएं। हमारा पूरी तरीके से जॉइंट हो चुका है। अब इसको कैमरे जॉइंटर बॉक्स है, जॉइंटर बॉक्स को अब इसको पैक कर देंगे दोनों साइड से, केबल बाहर निकले ना, कटे ना। इस तरह से हम हमारा OFC केबल जॉइंट हो गई। अगर हमारी OFC केबल जॉइंटर अगर पसंद आए, लाइक और सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। अगर टेक्निकल में आपको